हजारों के तादाद में लोग वहाँ पे पहुंचे थे लोगों को हमने शांतता रखने का आह्वान किया है हमने बताया है और ये सच बात है कि भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से हर जगह पे हार रही है इसीलिए उनके माजी गृह उनके गृह मंत्री को भी यहाँ से मैदान छोड़ के जाना पड़ा और उसी के कारण ये लोग आज इस तरीके की घटना करके कुछ एक संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे खिलाफ में आवाज उठाएगा उसका हम सर फोड़ेंगे उसका हम सर कुछ लेंगे हमारे साथ में अमित शाह है गृह मंत्री हमारे साथ में देवेंद्र फडणवीस है उप मुख्यमंत्री गृह मंत्री हम सभी का ऐसा हाल करेंगे हम काटोल को सुरक्षित रखेंगे नहीं हम नरखेड को सुरक्षित रखेंगे नहीं हम नागपुर जिले में सुरक्षित रखेंगे नहीं फोरहेड पे इंजुरी हुई है जितना मुझे अभी तक मालूम पड़ा है मेरे कुछ बातचीत अनिल देशमुख जी से हो नहीं पाई क्योंकि मैं समझता नहीं कि ऐसे समय पे उनसे बातचीत करना चाहिए बस एक मॉरली अब साथ में खड़े रहना चाहिए और उनको दिखना चाहिए करके मैं यहाँ पे खड़ा हूँ मेरी जो बड़ी बहन है वो भी वहाँ पे है हमारे दूसरे डॉक्टर जी है वो भी वहाँ पे है और जो पूरी टीम है एलेक्सिस की वो भी उनके साथ है और उनका अच्छा ख्याल कर देख रही है ऐसा मुझे विश्वास है याबद्दल मला माहिती मिळाली माझ्याकडे या, या संदर्भातले अनेक फोटो आहेत अने आणि या फोटो मध्ये आपल्याला जर लक्षात आहे ना की हा जवळपास दहा किलोचा गोटा त्यांच्या काचावर पडलेला दिसतोय अनिल देशमुख हे ड्रायव्हर सीटच्या बाजूच्या सीट वर बसलेले आणि त्या सीटच्या खाली एक दगड ठेवलेला दिसतोय आणि ह्या सगळ्या ज्या गोष्टी आहेत संशयास्पद आहे या संदर्भातला तपास पोलीस विभाग करणारच आहे पण मी येणाऱ्या दो दोन दिवसानंतर निवडणूक आहे आणि म्हणून मी या माध्यमातून काटोलच्या जनतेला सतर्क करण्याकरता हा व्हिडिओ आज काढलेला आहे हे अनिल बाबूंचं नाटक आहे हॅलो आई तू बटाट्यामध्ये कोणता मसाला टाकतेस ग Kona masala, Do you need know to